अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये है BM110 हेड ऑटो फोकस में और ये लीड शाइन वाला मॉडल है। ये इसके साथ लीड शाइन की ड्राइव है। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसकी ड्राइव है और मैनुअल। ये जब बाहर से आता है तो इसी तरह से आता है। इसके साथ ये केबल होती है कैपेसिटेंस सेंसर वाली। ये रे टूल्स का साथ में लोगो होता है। जब आप मशीन इंस्टॉल कर लेते हैं या ऐड लगाते हैं तो ये इसके ऊपर इस जगह पे नीचे ये जगह बनी हुई है, वहाँ पे प्लेस हो जाता है। ठीक है, और ये ड्राइव है शाइन की। ठीक है, ये इसका मैनुअल और ये तो हम कर देते हैं एक साइड पे। मैं आपको असल में हेड दिखाना चाह रहा था और ये दिखाना चाह रहा था कि इसमें मिरर कहाँ पे लगते हैं। ये 3 केबलें इसके साथ आती हैं। ठीक है, जो ई वाला होता है ना, BM110E, उसमें ये दोनों में केबलें नहीं होती, बल्कि एक ब्लैक कलर की केबल आती है और ये वाली केबल भी उसमें नहीं आती। उसमें जस्ट एक मॉड्यूल आता है इधर कैट बेस्ड, उसके साथ इधर कैट वाली केबल आती है। इसमें ये दोनों केबलें यहाँ पे ऊपर लग जाती हैं। अच्छा, जो मैं बताना चाह रहा था ना, वो तो मिरर, यहाँ पे ये इसको खोलते हैं ना तो अंदर से प्रोटेक्टिव मिरर निकलता है, तो वो यहाँ पे चेंज हो सकता है। दूसरा मिरर इसके ऊपर होता है, यहाँ पे ना, यहाँ पे ये फोकस असेंबली है, इसके अंदर फोकस मिरर होते हैं, यहाँ पे ऊपर कॉलीमेटिंग होते हैं और यहाँ पे ऊपर वाली साइड पे ना, यहाँ पे टॉप प्रोटेक्टिव विंडो जो है वो होती है। ये ग्रीन वाला ये लेड जो है, ये एलन की बोल्ट लगे होते हैं, उनके साथ यहाँ से इसको खोल के इस वाले को, और यहाँ पे टॉप प्रोटेक्टिव विंडो जो है वो चेंज की जा सकती है। पैकिंग में इसलिए नहीं खोल रहा क्योंकि इसमें डस्ट चली जाती है, बड़ा सेंसिटिव मामला होता है, डस्ट चली जाए तो काम ख़राब हो जाता है। बहरहाल जब मैं इंस्टॉल करूँगा तो फिर इसकी वीडियो आपको साथ में बना दूँगा। मेरे ख्याल में आप समझ गए होंगे कि प्रोटेक्टिव विंडोज़ कहाँ कहाँ होती हैं। यहाँ पर होती है बॉटम प्रोटेक्टिव, ये मिडल प्रोटेक्टिव, फोकस लेंस, और यहाँ पे होते हैं कॉलीमेटिंग, और ये यहाँ पे ऊपर होते हैं टॉप प्रोटेक्टिव। फिर यहाँ पे QBH लगता है, QBH की भी एक प्रोटेक्टिव विंडो अलग से होती है।